هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے آپ تمام دوست احباب بخیر و عافیت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے آپ جہاں کہیں بھی ہو اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں آج کی اس کلاس میں ہمیں حروف کے مخارج جاننے ہیں تو اس سے پہلے جو میں نے پچھلی ویڈیو اپلوڈ کی تھی اس میں ہم پہنچے تھے ہم نے وہاں کیا کہتے ہیں جیم تک پڑھا تھا جیم تک ہم نے مخارج پڑھے تھے کہ جیم کا مخرج کیا ہے الف سے جیم تک آج ہم جانیں گے جیم سے آگے مطلب ہا کا مخرج عین کا مخرج یا خو رو وغیرہ وغیرہ ان تمام حروفوں کے مخارج آج ہم اس کلاس میں جانیں گے اگر آپ نے وہ پچھلی ویڈیو میں نے نہیں میری نہیں دیکھی تو لنک ڈسکرپشن میں دی ہوئی ہے وہاں پر اویلیبل ہے آپ وہاں پر جا کر دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اس ویڈیو میں سب بتایا کہ کس حرف کا کیا مخرج ہے تو سٹارٹ کرتے ہیں وداؤٹ ویسٹنگ یور پریشیس ٹائم تو ہم سٹارٹ کرتے ہیں تو آج کی اس ویڈیو میں آج کی اس کلاس میں ہم نے جانا ہے ہا سے ہا اور عین ہا اور عین ان دونوں کا مخرج سیم ہے جو مخرج ہا کا ہے وہی مخرج اور کیا کہہ رہے ہیں عین کا ہے ہا اور عین سیم مخرج ہے اس سے پہلے کہ ہم ان دونوں حروف کے مخرج جانیں آپ کو سب سے پہلے یہ جاننا ہے جو ہمارا گلا ہے نا گلا اس کے ہم تین حصے کرتے ہیں ٹھیک ایک دوسرا اور تیسرا جو پہلا والا حصہ ہے نا یہ پہلا والا حصہ یہ جو یہ منہ کی طرف والا حصہ ہے نا اس حصے کو ہم کہتے ہیں اس کو ہم ادنائے حلق کہتے ہیں ٹھیک ادنائے حلق اس کے بعد جو درمیانی حصہ آتا ہے یہ یہاں پر اس کو ہم وسط حلق کہتے ہیں ٹھیک کیا کہتے ہیں وسط حلق کہتے ہیں ہاں پہلے والے حصے کو جو منہ کی طرف والا حصہ ہے اس کو ہم ادنائے حلق کہتے ہیں ہاں ٹھیک پھر اس کے بعد جو درمیانی حصہ ہے نا یہ والا اس کو ہم وسط حلق کہتے ہیں ٹھیک اور جو آخری سینے والا سینے کی طرف والا حصہ ہے نا یہ والا اس کو ہم اقصائے اقصائے حلق کہتے ہیں ٹھیک پہلے حصے کو ادنائے حلق جو درمیانی حصہ ہے اس کو وسط حلق اور جو لاسٹ والا یہ سینے کی طرف والا ہے نا اس کو ہم اقصائے حلق کہتے ہیں ادنائے حلق وسط حلق اور اقصائے حلق ٹھیک یا آپ کو یاد رکھنا ہے کیا کہتے ہیں ہا یا عین پڑھتے ہیں نا تو ہمیں یوز کرنا ہوتا ہے ان کا جو مخرج ہے ہمیں وہ یہ ہے یہ وہ حروف ہیں جو حلق کے درمیانی حصہ سے ادا ہوتے ہیں حلق کا درمیانی حصہ مطلب وسط حلق وسط حلق اور ادا کرنا ہے ہا اور عین پڑھنا کیسا ہے میں ٹرائی کرتا ہوں اور آپ بھی پڑھ لیجئے گا ہا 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 الحمد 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 ال یہاں پر ہا ہے ہاں ہا یہی ہا حمد الحمد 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 عین کی مثال عالمین ہم پڑھتے ہیں عالمین آ ٹھیک عین آ عین عین عین
आप प्रैक्टिस के लिए अगर आपको आता है ठीक, तो उसके लिए आपको थोड़ा यहाँ पर गला दबाना है और पढ़ना है आईन आईन الحم ح الحمد لله رب العالمين عالمين ح ح عين ठीक. इसके बाद हमें आता है ख, इसके साथ गीन है. ठीक, अब जो ख और गैन है इन दोनों का मखरज एक है. जैसे हा और आइन का मखरज एक था, इसी तरह खो खो और गैन का मखरज एक है, खो और गैन. अभी भी मैंने बताया कि हलक का इसके मतलब तीन हिस्से हैं. पहले हिस्से को हम अदनाई हलक कहते हैं, ठीक, और जो दरमियानी हिस्सा है जहां से हा और आइन अदा हो जाते हैं उसको वस्त हलक कहते हैं, और जो आखिरी हिस्सा है वो है अक्साई हलक. ठीक, अब जो खो और गैन है, खो ये वो हरूफ हैं जो हलक के मुंह की तरफ वाला हिस्सा से अदा होते हैं, मुंह की तरफ वाला हिस्सा हलक का, यानी अदनाए हलक खो. हाँ, आपको याद रखना है ये जो खो है ये आपको पूर्व पढ़ना है, ये आपको मोटा पढ़ना है. ठीक, और गैन भी मोटा पढ़ना है और अदा करना है खो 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 और गैन मोटा मोटा पढ़ना है गैन खो गैन खो गैन. उम्मीद है आपको समझ में आया होगा. तो इसके बाद होता है ठीक रो रो, इसका जो मखरज है वो है रो का मखरज है जुबान का किनारा, जुबान का किनारा, ये किनारा है ना, जुबान का किनारा और कुछ जुबान की पुष्ट जबकि मिले सनाया उलिया और रुबाई के मसूलों से. इस जुबान के किनारे को सनाया उलिया और रुबाई, सनाया उलिया और रुबाई इसके साथ से इसी के मसूलों से लगाना है और अदा करना है वो, और इसको भी मोटा पढ़ना है. ठीक, इसको भी मोटा पढ़ना है, इस वक्त इसको मोटा पढ़ना है रो. जब आप अदा करेंगे ना रो, इसको मोटा पढ़ना है. और मैं आपको बताऊंगा इंशाल्लाह अगली किसी क्लास में कि रो कब बारीक हो जाता है और रो कब पूर पड़ा जाता है, ये कब मोटा पड़ा जाता है. ठीक, तो जब आप रो अदा करेंगे रो, उस वक्त आपको इसको पूर पढ़ना है, मोटा पढ़ना है. तो इसका जो मखरज है वो है जुबान का किनारा और कुछ जुबान की पुष्ट ठीक जबकि मिले सनाया उलिया और रुबाई के मसूड़ों से है मसूड़ों से, और अदा करना है रो रो रो, मोटा पढ़ना है रो. ठीक, तो उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा. इसके बाद हमें आता है ज ठीक और सीन और सौद, इन तीनों का एक मखरज है ज सीन सौद. मखरज क्या है, जुबान की नोक, टिप ऑफ द टंग, जुबान की नोक और सनाया सुफला का किनारा, सनाया उलिया ऊपर वाले दो दांत, सनाया सुफला नीचे वाले दो दांत. ठीक, इनका किनारा और जुबान की नोक, ये जो जुबान की नोक है इसी को इससे टच करना है और अदा करना है ज, इसको थोड़ा आपको सख्ती से पढ़ना है ज ज, और बारीक पढ़ना है ज सीन ज सीन सौद, सौद ये मोटा पढ़ना है. ठीक, ये हरूफ मुस्तालिया में से इंशाल्लाह बताऊंगा.
मोटा पढ़ना है, सौद सीन सौद, ठीक। तो हो गया ज सीन सौद, इसके बाद आता है बौद हमारा है, इसका मखरज है जुबान की करवट और ऊपर के दाड़ों की मसूड़े, ठीक। जुबानी ने उसको थोड़ा टर्न करना है, टर्न करवट, उसको करवट लेना है, ठीक, और अदा करना है बौद, अदा करना है बौद, ठीक। जो यहां पर ना मसूड़ मसूड़े उसी के साथ टच करना है करवट करके, जुबान को टर्न करना है और अदा करना है दो दौद, ये भी मोटा पढ़ना है, पूर्व पढ़ना है, ठीक। दौद दौद जैसे हम पढ़ते हैं सूरह फातिहा में, गैरिल मग़दूबी गैरिल गैन, मोटा गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन, दौद है, दौद दौद, ठीक। इसके बाद फा आता है, ठीक, फा, फा का जो मखरज है किनारा, सनाए उलिया का किनारा, इसी को मिलाना है नीचे के होंठों का जो तदी वाला हिस्सा ना, ये अंदरूनी हिस्सा, इसी के साथ मिलाना है और अदा करना है फा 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 फा, ठीक, फा। तो फा के बाद हमें आता है यहां पर कौफ आता है, ठीक, कौफ जुबान की जड़, ये अगर हम जुबान मान लेते हैं इसकी जो जड़ है ना, जड़ रूट ऑफ द टंग, ठीक, उसी को मिलाना है ऊपर के तालों से यहां पर वहां पर और अदा करना है ऑफ, बट इसको आपने इसको मोटा पढ़ना है, पूर्व पढ़ना है ओ, जैसे ओ, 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 आता है काफ, काफ आता है, काफ आता है, ठीक। काफ का जो मखरज है तालू, जिस तरह कौफ का मखरज ना जुबान की जड़ और उसके मुकाबले ऊपर का तालू, अब वो नहीं है, अब अगर हम मान लेते हैं ये जुबान की जड़ है यहां पर, अब इसको नहीं मिलाना है तालू से, अब इसको मिलाना है यहां पर थोड़ा थोड़ा ऊपर करके, ठीक, थोड़ा आगे, और अदा करना है काफ और उसको बारीक भी पढ़ना है, ठीक। वो कौफ जो था वो कौफ पुर था, मोटा पढ़ना था, अब काफ की बारी है तो काफ को बारीक पढ़ना है, ठीक, इसको पढ़ना है काफ काफ, वो था कौफ, ये है के बाद आता है लाम, लाम, लाम का मखरज है जुबान का किनारा, एक ज़ाहक, ज़ाहक मतलब ज़वाही की, जिसको मैंने बोला था दांत के नाम, वहां पर मैंने ज़वाही भी बोला था। तो जुबान का किनारा और एक ज़ाहक से लेकर दूसरे ज़ाहक तक जुबान का किनारा मिलाना है और अदा करना है लाम, वो कैसा है, वो है लाम, लाम, ये आसान है, ये इतना मुश्किल नहीं है। लाम, लाम के बाद आता है मीम, मखरज है
दोनों होंठों का खुश्की वाला हिस्सा, ये तली वाला हिस्सा होता है अंदर से और बाहर से खुश्की वाला हिस्सा होता है। तो हमने मीम पढ़ना है, मीम मीम मीम, अलिफ लाम अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम, ठीक। मीम दोनों होंठों का जो खुश्क वाला हिस्सा है उसी को मिलाना है आपस में, ठीक हो गया मीम तक। तो मीम के बाद आता है नून, नून ठीक। जुबान का किनारा एक नाब से लेकर दूसरी नाब तक और अदा करना है नून, नून। आपको नाक से आवाज नहीं निकालनी है, आपको नून नहीं पढ़ना है, नून मुंह से आवाज निकालनी है और अदा करना है नून नून। और जो होंठ है इनको गोल करना है थोड़ा, नून ठीक नून। इसके बाद आता है वाव, ठीक। दोनों होंठ जबकि पूरी ना मिले ये भी आसान है, वाव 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 ठीक, वाव ऊपर, नून वाव। फिर आता है हा, हा और हमजा, हा और हमजा, हा और हमजा, इन दोनों का एक मखरज है। मैंने अभी बताया कि जो हमारा गला है ना, गला इसके तीन हिस्से है, ठीक। पहले हिस्से को अदनाए हलक, ठीक। दूसरे हिस्से को दरमियानी हिस्सा वस्त हलक, और तीसरा जो हिस्सा है ना सीने की तरफ वाला, इसको कहते हैं अक्साई हलक। उसी अक्साई हलक से हमने हा और हमजा पढ़ना है, ठीक। हा और हमजा पढ़ना है, अदा करना है हा सीने से, हा हा हमजा। एक होता है वो हा, हा नहीं है हा, उसका मखरज वस्त हलक से है, इसका मखरज है अक्साए हलक से। उसको दरमियानी हिस्सा से निकालना है, इसको आखिरी हिस्सा से निकालना है और अदा करना है हा हा, जिसे हम पढ़ते हैं कलिमा तैयबा में ला इलाहा, ला इलाहा हा, यही हा है, ला इलाहा हा नहीं है। अगर आपने हा पढ़ा आपने गलत पढ़ लिया, वहां पर हा है, ला इलाहा हा हमजा हमजा हमजा। उसके बाद आता है या वो दूसरा या, इसका मखरज मैंने बताया, अगर वीडियो में मैंने बताया या का मखरज क्या है उसके लिए मैंने उस वक्त बताया था जुबान का बीच और उसके मुकाबिल हाँ ऊपर का तालु। अगर हम या की बात करते हैं ना, अगर हम या मुतहरिक की बात करते हैं, या मुतहरिक उस या को कहते हैं जिस या पर हरकत हो, हरकत मतलब जबरदस्त पेश की। अगर हम या मुतहरिक की बात करते हैं तो इसका मखरज बनता है जुबान का बीच और उसके मुकाबिल ऊपर का तालु। मतलब अगर हम पढ़ते हैं या जबर या, उस वक्त जुबान का बीच है ना, मतलब बीच वाला हिस्सा, इसको तालु से लगाना है और अदा करना है या जबर या जबर या। अगर हम या मद्दा की बात करते हैं, या मद्दा, तो उस वक्त इसका ये मखरज बनता है जो फेदहन यानी मुंह का खला, मतलब ये जुबान के मुंह के पेट से निकलता है, ठीक। तो उम्मीद है कि आपको आज की क्लास समझ में आई होगी। तो दीजिए इजाजत, मिलते हैं किसी दूसरी क्लास में, तब तक के लिए वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहु।